अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको कितनी हिचकी आती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट तक, 10 मिनट तक, या मैक्स टू मैक्स 1 घंटा, या उससे थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है। बट चार्ल्स ऑसबॉर्न एक ऐसे व्यक्ति थे जिनको अपनी आधी से ज़्यादा लाइफ हिचकी में ही चली गई है। ऑलमोस्ट उनको 68 ईयर्स तक हिचकी आई थी। उनको हर मिनट 20 हिकअप्स आते थे। और अगर जो कि मैं उनकी पूरी ओवरऑल लाइफ टाइम में बताऊँ तो 430 मिलियन हिकअप्स, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। और ये एक्सपीरियंस उनके लिए बहुत ज़्यादा ही पेनफुल था। और उनकी इसी यूनिक कंडीशन की वजह से उनका आज जीनियस वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर अपना खुद का नाम भी है।